पहले मैंने सबसे पूछा अंशुमान किधर है, तो बोले यहाँ कोई अंशुमान बंशुमान नहीं। खाली अंशुमन पूछेगा तो बहुत ही देर, अवार्ड अंशुमन पूछेगा तो पता चलेगा ना। Award? हाँ, इसके पीछे कहानी है, सुना क्या? नहीं घाट वालों में गिर गर्दन घाट, गिरगर्दन घाट। घाट बोलेगा तो ऐसा घाट, उसमें बड़ा बड़ा मतलब 3 हाथी जितना लश्कर का रोड रोलर लेके मैं ये, और फिर मेरे दिमाग की बत्ती जली, फिर मैं स्टीयरिंग में उंगली डाल के जो चक्री घुमाई, रोड रोलर जगह पे घर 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 क्या बात कर रहे हो?